गैस का फ्लेम ऑन कर लेते हैं। अब इसमें हम 1 कप दूध डाल देंगे। अब इसमें हम 6, 7, 8 तुलसी पत्ता डाल देंगे। अदरक का पाउडर डाल देंगे। हल्दी पाउडर डाल देंगे। हम थोड़ा मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। गैस का फ्लेम लो में कर लेंगे। थोड़ा सा इसको बॉईल होने देते हैं। बॉईल हो चुका है। अब हम इसमें 1 चम्मच गुड़ डाल देंगे और इसको थोड़ा-थोड़ा चला लेंगे। गुड़ को पहले हम नहीं डालेंगे, नहीं फट जाएगा। इसको 1 उबाल आने तक वेट करेंगे। गैस का फ्लेम ऑफ कर लेते हैं। अब इसमें छन्नी की सहायता से छान लेंगे। हमारा हल्दी गुड़ का चाय बनकर तैयार है। आपको अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।